चेक कर दो अगर आप। بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وسيد الأولين والآخرين وعلى آله وأصحابه وعلماء أمته أجمعين وعلى كل من دعا بدعوته واستنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وقال أيضا إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين وقال أيضا وطهر بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم إن الله عز وجل ينزل على هذا البيت في كل يوم وليلة 120 رحمة 60 للطائفين و40 للمصلين و20 للمشاهدين أو كما قال عليه الصلاة والتسليم. बुजुर्गों, दोस्तों, दीनी भाइयों और बहनों, आज की मजलिस में मुझे नाचीज को अहबाब ने जो मौजू दिया है, जो उनवान दिया है, वह है काबतुल्लाह की मुख्तसर तारीख और उसकी फजीलत। तारीख के लिहाज से ये मौजू थोड़ा हसास भी है, वक्त भी मुख्तसर रहता है, इसमें तफसीली गुफ्तगु भी नहीं हो पाती। ताहम इस बात की कोशिश करेंगे अल्लाह की तौफीक और उसकी मदद से कि अहम अहम बातें हमारे सामने आ जाएं। अल्लाह रब्बुल इज्जत मेरी जुबान से मुफीद और कारामत बातें कहलवाएं और हम सब के कुलूब में बेतुल्लाह की अजमत, उसके तकद्दस को और ज्यादा बढ़ाएं और दोबाला कर दें। बुजुर्गों, दोस्तों और अजीज भाइयों बहनों, दुनियावी जाहो जलाल, हुस्न जमाल, वकार और मतानत से भरपूर बहुत सारी जगहें रुए जमीन पर काबिले दीद भी हैं। बहुत सारी जगहें ऐसी है जहां लोग लाखों रुपए खर्च करके तफरी और सियाहत के लिए जाते हैं, अपनी जिस्म को राहत पहुंचाने और सुकून हासिल करने के लिए जाते हैं, और यकीनन वो सब अल्लाह ताला की कुदरत की शाहकार हैं। दुनिया में अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कुदरती मनाजिर भी बेशुमार रखे हैं, बुलंदो बाला पहाड़ हैं, खूबसूरत झीलें हैं, उमदा से उमदा पार्क हैं, और इस तरह की बहुत सी चीजें, बहुत सी जगहें, तफरीह गाहें जहां जाकर लोग जिस्मानी राहत महसूस करते हैं, अपने सुकून का सामान फराहम करते हैं, मगर रूहानियत तजल्लियात की वो नेमतें जो हम मुसलमानों के लिए कल्बी राहत और सुकून का सामान है, उखरवी राहत का सबब बनती हैं, उनमें से एक जर्रे रहमत भी, एक शम्मा, एक जर्रा भी इन जाहिरी हुस्नो जमाल जमाल के जितने मराकिज हैं उनमें आपको नजर नहीं आएंगी।
قربان جائیے روئے زمین کے اس نور کے ٹکڑے پر اور رحمت و حرمت کی اس کی عظمت پر جو ہزاروں صدیاں بیت جانے کے باوجود آج بھی قلب و جگر کے لیے راحت روحانیت کا دریا بہا رہا ہے. تجلیات و رحمت کی بارش ہر لمحے جاری و ساری نظر آتی ہے. صدق و وفا کے جو عاشقین ہیں وہ اپنے قلب کی طمانینت کے لیے وہاں کشاکشاں جاتے ہیں. یہ وہ سرزمین جو مکے کی سرزمین ہے, انس و محبت کی آماجگاہ ہے, امن و سکون کا حقیقی گہوارہ ہے. اس لیے اللہ رب العزت نے فرمایا ہے اولم یروا انا جعلنا حرما آمنا, یہ کفار و مشرکین دیکھتے نہیں کہ ہم نے حرم پاک کو امن و امان کا گہوارہ بنایا ہے. کبھی اس کی حرمت عظمت تقدس کی قسم کھائی ہے اللہ رب العزت نے, لا اقسم بهذا البلد وانت حل بهذا البلد, کبھی یوں قسم کھائی ہے وهذا البلد الامین, مختلف پیرائے میں مختلف انداز میں اللہ رب العزت نے اس کی حرمت اور عظمت کو اجاگر کیا ہے. کسی کہنے والے نے بہت خوب کہا ہے, اے سرزمین کعبہ تیری شان و عظمت خوب ہے, آتی جو تجھ پہ ہر دم باران رحمت خوب ہے. اے سرزمین کعبہ ہوں لاکھوں سلام تجھ پر, تو آماج گاہ امن ہے, ہے ختم کلام تجھ پر, آسیان حق کی امیدوں کی تو کرن ہے, آتی خدا کی رحمتیں ہر صبح و شام تجھ پر. بزرگو, دوستو اور عزیز بھائیو, یہ وہ سرزمین ہے جس پر اور اس کے اطراف و مضافات میں الفت و محبت, رحمت, برکت, ہدایت, نعمت کی بارش برستی ہے. یہ وہ رحمت قدا ہے جس کو ہم عقیدت اور محبت اور عشق کے سلام پیش کرتے ہیں. یہ وہ نور کا ٹکڑا ہے جس کی پرزیا روشنی سے کفر و شرک کی ظلمت و تاریکی ختم ہوئی. یہ وہ محبت اور الفت کی جگہ ہے اور وہ رحمت کا وہ جادہ اور وہ راستہ ہے جس کی جانب لوگ جاذبیت کے ساتھ, اہل ایمان کشش کے ساتھ وہاں پہنچتے ہیں. اللہ رب العزت نے اسی لیے اس کی منظر کشی کرتے ہوئے فرمایا ہے وعلى كل غامر يأتين من كل فج عميق. یہ وہ سرزمین ہے جس کی عظمت حضرت ام المؤمنین سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ یوں بیان فرماتی ہے, انی لم ار السماء اقرب الى الارض بمکہ, آسمان ہدایت کی انوارات سب سے زیادہ مکے کے قریب ہوتے ہیں, یہاں طمانینت دلوں کو سکون اور چین میسر آتا ہے. یہ مکے کی سرزمین ہے. بزرگوں, دوستو, ہمیں کعبۃ اللہ اور بیت اللہ کے سلسلے میں گفتگو کرنی ہے, لیکن وہ کعبۃ اللہ اور بیت اللہ جس سرزمین پر واقع ہے اس سرزمین کی فضیلت کیا ہے اور
उस सरजमीन के बाब में कुरान हदीस में क्या कहा गया है, ये भी सुनते चलें। ये वो मक्का की सरजमीन है जो मुकद्दस है, बाबरकत है, बल्कि ये पूरी दुनिया की नाफ कहलाती है ये सरजमीन। इस सरजमीन के लिए, उसके तकद्दस और उसकी अजमत के लिए इससे बढ़कर और क्या चीज हो सकती है कि हजारों अंबिया किराम अलैहिस्सलाम की दुआएं यहां कबूल हुई है। बहुत से रसूलों का दावती, इस्लाही और तबलीगी मरकज रही है यह सरजमीन। बैतुल्लाह जिस पर आसमान भी रश्क करता है वो इसी सरजमीन के दामन में वाकई है। फतेह मक्का के दिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मक्के का एहतराम अल्लाह ताला ने कायम किया है, इन मक्का हर्रमह अल्लाह वलम युहर्रमह अन्नास। मक्के का एहतराम अल्लाह ताला ने कायम किया है, लोगों ने कायम नहीं किया, लिहाजा किसी के लिए जायज नहीं कि वो इस सरजमीन में खून बहाए या कोई दरख्त काटे। कुरान पाक मक्के की अजमत व फजीलत की शहादत देता है, इन्नमा उमिरत अन अअबुद रब्ब हादल बल्दत अल्लती हर्रमहा, मुझको यही हुक्म दिया गया है कि मैं बंदगी करूं इस शहर के मालिक की जिसने उसको हुरमत और अजमत बख्शी है। मक्का मुकर्रमा की शराफत व करामत, उसकी तख़सीस और उसकी तशरीफ की बिना पर उसकी बड़ी फजीलत आई है। अल्लाह ने नबी पाक अलैहिस्सलाम की जुबान ये कहलवाया, रब्बि जअल हादा बलदन आमिना, खुदाया इस शहर को अमन अमान का गहवारा बना। आपकी दुआ कबूल हुई, चुनांचे आप देखें लाखों लोग वहां पहुंचते हैं, एहराम बांधते हैं, उनके लिए दरख्त काटने की इजाजत नहीं, शिकार खेलने की इजाजत नहीं, और इसके अलावा और बहुत सारी ममानात, बहुत सारी ममनुआत और महजूरात एहराम वाले के लिए। मक्का मुकर्रमा की फजीलत कुरान हदीस में जगह जगह आई है। सरकार दो आलम जनाब मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम जब हिजरत फरमा रहे थे तो निहायत ही रंजीदा और गमजदा होकर मक्के को मुखातब करके फरमा रहे थे कि ये सरजमीन मक्का तुझसे ज्यादा कोई मुकद्दस और पाकीजा शहर नहीं, मुझे भी सबसे ज्यादा महबूब तू ही है, अगर मेरी कौम के लोग मुझे न निकालते तो मैं तेरे अलावा कहीं और रहना पसंद न करता। इमाम तिर्मिज़ी अलैहिर्रहमान ने, वल्लाहि इन्नका लखैरु अर्दिल्लाहि व अहब्बु अर्दिल्लाहि इलैया, ये सरजमीन मक्का तो अल्लाह की नजर में महबूब तरीन है और मेरी नजर में भी महबूब तरीन है। तो मक्के की सरजमीन की भी बड़ी फजीलत आई है। असलाफ के तज़किरों में आपने पढ़ा होगा, सुना होगा कि मक्के की सरजमीन को देखते ही अजीब कैफियत उन पर तारी हो जाती थी। बहुत से बुजुर्गान दीन तो ऐसे भी गुजरे हैं कि हर मंजिल पर दोगाना नमाज अदा करते, अल्लाह का शुक्रिया अदा करते, तोबा इस्तफार करते, फिर आगे बढ़ते थे, इसलिए कि जो हुदूद हरम है वो भी कबूलियत के खास मकामात हैं। यह एक बात याद रहे, वैसे एक मोमिन का यह अकीदा होना चाहिए कि अल्लाह ताला हर जगह, हर कदम पर, हर गांव पर, हर मकाम पर मौजूद है, कायनात का कोई चप्पा भी ऐसा नहीं जो उसके वजूद से खाली हो।
तुम जहां मांगोगे वो दुआओं को कबूल करेगा, वो सुनता है। वइदा सअलका इबादी अन्नी फइन्नी करीब उजीब दावत दाई दान, इंसान की कैफियत के मुताबिक कबूलियत का असर होता है। आदमी जिस कदर दिल से दुआ मांगता है उसकी दुआ कबूलियत से ज्यादा करीब होती है। दुआ के भी आदाब हैं। अल्लाह के रसूल ने फरमाया, इन अल्लाह ला यकबलु दुआ कल्बिन लाहिन, जो बेदिली के साथ दुआ करता है उसकी दुआ कबूल नहीं होती है। जो इज़्तिरार के साथ, बेचैनी और बेकरारी के साथ, कबूलियत की यकीन के साथ दुआ करता है उसकी दुआएं कबूल होती है। उसके बावजूद अल्लाह ताला हर जगह मौजूद है, लेकिन कुछ इजाबत की जगह हैं, कुछ इजाबत की घड़ियां हैं। उन घड़ियों में आदमी दुआ करता है, तहज्जुद के मौके पर दुआ, वक्त पर दुआ करता है, दुआ कबूलियत से जल्दी आरास्ता होती है। जुमे के दिन दो खुतबों के दरमियान आदमी दुआ मांगे दिल ही दिल में, वो जल्दी कबूल होती है। किसी मासियत और गुनाह करने का दाइया पैदा हो और अल्लाह के खातिर उसको तर्क करें तो नफ्स खुशी के वक्त भी दुआ जल्दी कबूल होती है। जमात खड़ी होती है उस वक्त दुआ मांगे तो जल्दी कबूल होती है। बल्कि इमाम नववी अली रहमा की किताब है अलजकार, बुजुर्गों ने लिखा है अलजकार घर में होनी चाहिए। बेइद्दार वश्तरी अलजकार, अगर तुम्हारे पास रुपए पैसे नहीं है तो घर को बेचो और अलजकार खरीदो। दुआओं की किताब है, उसमें एक रिवायत नकल की है कि आदमी को चाहिए कि जब जिस वक्त नमाज खड़ी हो उस वक्त ये दुआ मांगे, अल्लाहुम्मा आतिनी अफजल मा तुती इबादक सालिहीन, खुदाया तू मुझको उन बंदों से ज्यादा अफजल और बेहतर अता कर जो तू अपने नेक बंदों को अता करता है। हजरत मौलाना अली मियां साहब रहमतुल्लाह अलैह, जो बहुत बुलंद पाया शख्सियत हमारे मुल्क की है और बड़े ही मकबूल तरीन बुजुर्ग थे, अहले इल्म हजरात उनसे वाकिफ हैं, उन्होंने लिखा है कि मुझे जो कुछ मिला है मेरी वालिदा ने की सिखाई इस दुआ के तुफेल में मिला है, अल्लाहुम्मा आतिनी अफजल मा तुती इबादक सालिहीन। ये दुआ कसरत से पढ़नी चाहिए और उसका मौका और महल हदीस पाक में मालूम होता है कि जिस वक्त जमात खड़ी हो उस वक्त ये दुआ मांगनी चाहिए। तो ये मौका है। बारिश जब बरसे उस वक्त भी दुआ कबूल होती है, उस वक्त भी दुआ कबूल होती है। बाज बुजुर्ग हजरात कहते हैं कि हमने इंद नुजूल मतर, बारिश के बरसने के वक्त दुआ की कबूलियत को बारहा आजमाया है, और बारिश बरसे उस वक्त दुआ भी है, अल्लाहुम्म सय्यिबन नाफिया, खुदाया इस बरसने वाली बारिश को नाफे और कारामत बना। बहर कैफ मैं तो ये कह रहा था कि हुदूद हरम में दुआएं कबूलियत के जेवर से आरास्ता होती है, तो बाज मकामात ऐसे होते हैं, बाज औकात ऐसे होते हैं कि जिनमें दुआ कबूलियत के जेवर से आरास्ता होती है। तो मक्का मुकर्रमा ये निहायत ही अजीम तरीन शहर है जिसके दामन में अल्लाह का घर वाके है। बाज़ों ने यह भी लिखा है कि मक्का उसकी वजह तस्मिया, मक्का के माने आते हैं मक्का यमुक्कू के माने खत्म करना, लिअन्नहा तमुक्कुल ज़ुनूब, इसलिए कि ये लोगों के गुनाहों को खत्म कर देता है शहर मक्का। बाज़ों ने अलमक के माना जमा करने के भी और अलमक के माना इस्तिखराज के भी है, निकालने के भी है। ये सालिहीन को जमा करता है शहर मक्का और जो फासिक और फाजिर है उनको निकाल बाहर करता है। बहर कैफ उसी पाकीजा सरजमीन में अल्लाह रब्बुल इज्जत का मुकद्दस बाबरकत घर वाक़े है जिसको हम काबा कहते हैं। काबा, काब के माना उभरे हुए होना, हमारे पैरों में जो टखना है उसको भी काबुन कहते हैं।
در حقیقت کعبۃ اللہ کی تاریخ کے سلسلے میں لکھا ہے، مفسرین کی رائے یہ ہے کہ جس وقت اللہ رب العزت نے روئے زمین کو پیدا کرنے کا ارادہ کیا تو اس سے پہلے یہاں پانی ہی پانی تھا، جہاں اس وقت کعبۃ اللہ واقع ہے وہاں پانی میں ایک بلبلہ اٹھا، پرپوٹا اٹھا، جھاگ اٹھی، پھر وہی بلبلہ سخت ہوتا چلا گیا، اس نے جمود کی شکل اختیار کر لی، پھر اسی سخت اور جامد بلبلے سے اللہ رب العزت نے زمین کو پھیلایا، جس طرح روٹی کے پیڑے سے روٹی کو پھیلایا جاتا ہے اسی طریقے سے، چونکہ یہ جگہ جہاں آج کعبۃ اللہ واقع ہے وہ پوری زمین میں سطح زمین سے اٹھی ہوئی جگہ ہے، وہاں ایک بلبلہ اٹھا تھا وہیں سے زمین کو پھیلایا گیا تھا، اس لیے اس کو کعبہ کہتے ہیں، اس کا ایک نام البیت العتیق بھی ہے، قرآن پاک میں بھی آیا ہے وَلْيَطَّوَّفُوا بِالْبَيْتِ الْعَتِيقِ، اس کا ایک نام بیت حرام بھی ہے، بیت حرام اس لیے کہ یہ حرمت والا گھر ہے، عظمت والا گھر ہے، تقدس والا گھر ہے، اور بیت عتیق، عتیق کے معنی پرانے کے بھی آتے ہیں، چونکہ یہ اقدم البیوت ہے، گھروں میں سب سے زیادہ پرانا ہے، سب سے، حدیث پاک میں آیا ہے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دریافت کرنے پر، اول مسجد وضع فی الارض ایو مسجد وضع فی الارض، سب سے پہلی مسجد زمین میں کون سی بنائی گئی؟ آپ نے فرمایا المسجد الحرام، قلت ثم ایون، کہا المسجد الاقصى، قلت کم بینهما، دونوں کے درمیان کتنی مدت کا فاصلہ ہے؟ آپ نے فرمایا 40 عاما، 40 سال کا فاصلہ ہے، تو یہ اقدم البیوت، گھروں میں سب سے زیادہ پرانا ہے، اس لیے اس کو بیت عتیق کہتے ہیں، یا اس کو بیت عتیق اس وجہ سے کہتے ہیں کہ عتقہ اللہ من الغرق، اس کو غرق ہونے سے اللہ تعالیٰ نے بچایا ہے، اس وجہ سے اس کو بیت عتیق کہتے ہیں، یا اس کو بیت عتیق اس لیے کہتے ہیں کہ یہ کسی کی ملکیت بننے سے آزاد ہے، کوئی شخص اس کا دعویٰ نہیں کر سکتا کہ یہ میری ملکیت ہے، ملکیت بننے سے اللہ نے اس کو آزاد اور محرر رکھا ہے، اس وجہ سے یہ بیت عتیق ہے، بعضوں نے یہ بھی لکھا ہے کہ بیت عتیق کی وجہ تسمیہ یہ ہے کہ یہ اپنے زائرین کو جہنم سے خلاصی کا پروانہ دیتا ہے، اتقم من النار کا پروانہ دیتا ہے، اس وجہ سے اس کو بیت عتیق کہتے ہیں، اس کی تاریخ بھی بڑی طویل ہے، سب سے پہلے اس کی تعمیر کب ہوئی، کل اس کی کتنی تعمیرات ہوئی ہے، خود اللہ تعالی نے ایک دعویٰ یہ کیا ہے کہ ان اول بیت وضع للناس للذی ببکۃ مبارک وہدی للعالمین، کہ روئے زمین پر، اس کرۂ ارضی پر سب سے پہلے جو گھر بنایا گیا وہ بیت اللہ، جیسا کہ ابھی ہم نے بتایا کہ تفسیری روایات سے معلوم ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے کعبہ کو یا کعبے والی جو زمین ہے اس کو دوسری زمین کی پیدائش سے تقریباً 2000 سال پہلے پیدا کیا، امام راضی علیہ الرحمہ جو بڑے مفسر ہیں انہوں نے ایک روایت کے حوالے سے نقل کیا ہے کہ سیدنا آدم علیہ الصلوۃ والسلام کی پیدائش سے بہت عرصے پہلے اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو حکم دیا کہ بیت معمور کی طرح زمین پر میرا گھر بناؤ، بیت معمور یہ آسمان کا کعبہ ہے، آسمان کا قبلہ ہے، حضرات ملائکہ اس کا طواف کرتے ہیں، اور ملائکہ میں سے جو فرشتہ ایک مرتبہ طواف کر لیتا ہے اس کی باری دوسری مرتبہ نہیں آتی، کیونکہ فرشتوں کی تعداد
लामहदूद है। खैर, तो जब वो घर तैयार हुआ तो जमीन वालों को अल्लाह ताला ने हुक्म दिया कि तुम उसका तवाफ करो, इसी तरह जिस तरह आसमान वाले बैत मामूर का तवाफ करते हैं। बेहकी की एक रिवायत में है, हजरत अब्दुल्लाह इब्न अमर इब्न अलास रदी अल्लाह ताला अन्हुमा बाप बेटे दोनों सहाबी हैं, उनसे रिवायत है कि रसूल पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जब हजरत आदम और हव्वा अलैहिस्सलाम को दुनिया में उतारा तो हजरत जिब्रील के जरिए उनको कहलवाया कि वो अल्लाह का घर बनाए और उसका तवाफ करें, और उनसे ये भी कहा गया कि आप लोगों में अव्वलुन नास हैं, लोगों में सबसे पहले लोग हैं जिनको जमीन को उतारा गया है, और ये घर अव्वलु बैतिन वुदिया लिन्नास। और बुखारी शरीफ की एक रिवायत में है, सहाबे किराम में से हजरत अबू जर गफारी रजी अल्लाह तआला अन्हु ने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम से सवाल किया, जिस रिवायत का भी हमने हवाला दिया कि सबसे पहले कौन सी मस्जिद की संग बुनियाद रखी गई, तो आपने फरमाया मस्जिद हराम की। फिर दूसरा सवाल किया कि इसके बाद कौन सी, तो कहा मस्जिद अक्सा की जो पैलेस्टाइन में, फलस्तीन में। फिर कहा कि इन दोनों के दरमियान की मुद्दत का फासला क्या था, तो आपने फरमाया 40 साल। बहर कैफ ये काबतुल्लाह है जिसकी तामीर के सिलसिले में भी मुख्तलिफ रिवायतें हैं। बाज लोगों ने तो ये लिखा है कि काबा की हकीकी तामीर सिर्फ 3 मरतबा हुई है, लेकिन अक्सर मुअर्रिखीन की राय यह है कि काबतुल्लाह की तामीर 11 मरतबा हुई है। जो हजरात 3 मरतबा उसकी तामीर के कायल हैं वो ये कहते हैं कि बकिया तामीरात वो हकीकी तामीरात नहीं थी बल्कि वो तरमीम थी, इस्लाह थी, रिनोवेशन था। चुनांचे मिरातुल हरमैन एक किताब है, उन्होंने 3 ही तामीरात का हवाला दिया है, बिनाए इब्राहिमी, बिनाए कुरैश और बिनाए अब्दुल्लाह इब्न जुबैर रदियल्लाहु ताला अन्हु। लेकिन अक्सर मुअर्रिखीन की, तारीख निगारों की, इतिहासकारों की राय यह है कि नहीं, काबतुल्लाह की तामीर 11 मरतबा हुई है। सबसे पहले काबतुल्लाह को तामीर किया है फरिश्तों ने, फिर हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने, फिर हजरत शीस अलैहिस्सलाम ने, फिर नूह अलैहिस्सलाम के तूफान की वजह से उसकी दीवारें वगैरह मुनहदिम हो चुकी थी, सिर्फ उसका उसकी बुनियादें रह गई थी, फाउंडेशन रह गया था, प्रिंट लेवल तक का रह गया था। तो उसके बाद इब्राहिम और इस्माइल अलैहिस्सलाम ने उस की बुनियादों को उठाया। इसलिए आप कुरान की ताबीर को देखें, वैद यरफाउ इब्राहिम अल कवाइद मिन अल बैत व इस्माइल, वैद यबनी इब्राहिम नहीं कहा कि इब्राहिम और इस्माइल घर तामीर कर रहे थे, बल्कि याद करो उस वक्त को जब इब्राहिम और इस्माइल अलैहिस्सलाम उसकी बुनियादों को उठा रहे थे। फिर उसके बाद बनु जुरहुम ने तामीर की, फिर कौम अमालिका ने तामीर की, कुसई इब्ने किलाब ने तामीर की, फिर कुरैश ने तामीर की आप अलैहिस्सलाम की हाजिरी में। और वो जो हजर अस्वद रखने वाला वाकया कबाइल के दरमियान झगड़ा हुआ, तो आप अलैहिस्सलाम ने सालिसी का रोल अदा किया, फैसला आप बने और आपने जजमेंट दिया कि भाई हजर अस्वद को एक चादर में रख दिया जाए और हर कुंबे और खानदान के एक एक सरदार उस चादर के कोने को पकड़कर उसकी जगह पर ले जाए। फिर नबी पाक अलैहिस्सलाम ने उसको कोने में जड़ दिया। फिर हजरत अब्दुल्लाह इब्न जुबैर रदी अल्लाह तआला अन्हुमा की तामीर, और फिर हज्जाज बिन यूसुफ सकफी की तामीर, अखीर में सुल्तान मुराद राबे की तामीर। तारीख के हवाले से देखें तो हर एक तामीर में बड़ी तफसीलात हैं।
हजरत आदम अलैहिस्सलात वसलाम की तामीर, फरिश्तों की तामीर क्या थी, आदम अलैहिस्सलात वसलाम की तामीर क्या थी, और लिखा है सीरत तारीख की किताबों में यह भी लिखा है कि जिस वक्त हजरत आदम अलैहिस्सलात वसलाम को रुए जमीन पर उतारा गया तो मलाइका की जो पाकीजा बातें थी जो वो जन्नत में सुना करते थे उससे महरूम हो गए, तो निहायत मगमूम और गमजदा हुई, उदास हो गए। आपने बारगाह खुदावंदी में अर्ज किया कि बारे इलाहा मैं उस नेमत से महरूम हो गया हूं। तो अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया कि आप मक्का मुअज्जमा जाएं और वहां मेरा घर तामीर करके उसका तवाफ करें, उसके पास नमाज पढ़ें, जिस तरह फरिश्ते मेरे अर्श का तवाफ करते हैं और उसके पास नमाज पढ़ते हैं। चुनांचे हजरत सैयदना आदम अलैहिस्सलाम हजरत जिब्रील अमीन की रहनुमाई में मक्का मुअज्जमा पहुंचे। वहां जिब्रील अमीन ने पर मार कर काबतुल्लाह शरीफ की बुनियादें जाहिर कर दी जो इंतहाई गहरी थी। फिर फरिश्ते 5 मुख्तलिफ पहाड़ों से बड़ी बड़ी वजनी चट्टाने ले आए, जिनमें से एक चट्टान इतनी बड़ी हुआ करती थी कि जिसे 30 आदमी भी नहीं उठा सकते थे। हजरत आदम अली सलात वसलाम ने फिर उन्हीं चट्टानों के जरिए जो है काबतुल्लाह की तामीर की। इसी तरीके से दरमियान की कड़ियां हजफ करता हूं। उसके बाद जो तामीर मशहूर है वो हजरत इब्राहिम अली सलात वसलाम की। सईदना आदम अली सलात वसलाम के विसाल के तकरीबन 125 साल के बाद सईदना नूह अलैहिस्सलात वसलाम पैदा हुए। तौरात के बयान के मुताबिक तकरीबन 2500 साल बाद हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलात वसलाम दुनिया में तशरीफ लाए और हजरत नूह अलैहिस्सलात वसलाम ने अपनी कौम को तबलीग व दावत पेश की और कुफ्र शिर्क की तारीख तरीन जुल्मतों में आपने जो है ईमान की शमा फरोजा की, लेकिन लोगों ने आपकी बात पर कान नहीं धरा। शबो रोज की अंथक मेहनत से भी वो अपनी कौम को या उनकी कौम जो है ईमान नहीं लाई। आखिरकार उन्होंने ये दुआ की, रब्बी इन्नी दाऊतु कौमी लैलन व नहारा फलम यज़िदहुम दुआई इल्ला फिरार। फिर मुख्तसर ये तो उसके बाद हजरत नूह अलैहिस्सलाम का जो तूफान आया, आप तो कश्ती में सवार हो गए, ईमान लाने वाले एक एक हर मखलूक का एक एक जोड़ा भी कश्ती में सवार हुआ। उसके बाद जो है बैतुल्लाह जिस तरह और इमारतें किले महल्लात मकानात सब मिसमार हो गए, तो इस तूफान की जद से काबतुल्लाह भी मुतासर हुआ। और एक मुद्दत के बाद जब हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को हुक्म मिला तो हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने उन्हीं बुनियादों को ऊपर उठाया और अल्लाह के घर की तामीर की। दरमियान में और भी जैसा कि मैंने बताया कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम के बाद बनू जुरहुम ने भी तामीर किया है, कौम अमालिका ने तामीर किया है, हुसैब इब्ने किलाब ने तामीर किया है जो आप अलैहिस्सलाम के सिलसिले नसब में आते हैं, फिर कुरैश की तामीर जिसका मैंने अभी हवाला दिया, और उसके बाद अब्दुल्ला इब्ने जुबैर। कुरैश की तामीर में पैसों की किल्लत, असबाब और रक्त और सामान की कमी की वजह से उन्होंने हतीम के हिस्से को जो काबतुल्लाह का हिस्सा था उसको बाहर रखा, लेकिन हजरत अब्दुल्ला इब्ने जुबैर रजी अल्लाह तआला अन्हु के दौर में तकरीबन 6 साल उनकी हुकूमत रही। तो आपने इसकी तामीर की
तो इस तामीर के अंदर जो अब्दुल्लाह इब्ने जुबैर रदी अल्लाह तआला अन्हु की जो तामीर थी, उस तामीर की चंद खसूसियात थी। मसलन काबतुल्लाह के दो दरवाजे मशरक और मगरिब में नबी पाक अलैहिस्सलाम के मंशे के मुताबिक बनाए। एक मरतबा हजरत आयशा सिद्दीका रदी अल्लाह तआला अन्हा ने आप अलैहिस्सलाम से अर्ज किया कि आप काबतुल्लाह के दो दरवाजे क्यों नहीं बनाते, एक से लोग दाखिल हों दूसरे से निकलें। तो फतेह मक्का के बाद की बात है गालिबन। हजरत नबी पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि लौला कौम की हदीस अहद बिल इस्लाम लनक़ज़्तुल काबा व जअल्तुलहा बाबैन, के तेरी कौम जो है नई नवेली मुसलमान है, उन्हें काबतुल्लाह से बड़ी अकीदत व मोहब्बत है, अगर ये बात ना होती तो मैं इस काबतुल्लाह को शहीद कर देता और दो दरवाजे बनाता। तो आपकी चाहत के मुताबिक हजरत अब्दुल्लाह इब्ने जुबैर रदी अल्लाह तआला अन्हु ने दो दरवाजे बनाए। इससे पहले काबतुल्लाह का एक ही किवाड़ था दरवाजे का, लेकिन आपने दो दरवाजे के दो दो किवाड़ बनवाए। हतीम का जो हिस्सा तामीर इब्राहिम काबतुल्लाह शरीफ में शामिल था, जिसे कुरैश ने खर्चे की कमी की वजह से छोड़ दिया था, अब्दुल्लाह इब्न जुबैर ने नबी पाक अलैहिस्सलाम की दिली ख्वाहिश को पूरा करते हुए उस हिस्से को भी काबतुल्लाह में शामिल कर लिया। तामीर इब्राहिमी में जिस तरह चार तरफ चार रुकन थे, वो चार रुकन भी आपने बनाए। रुकन इराकी हजर अस्वद है, यमानी है, उनका इस्तेलाम हुआ करता था। छत में आपने एक रोशनदान भी बनाया था ताकि अंदर रोशनी आ सके। दीवारों की जो चुनाई हुई थी वो चूने और गच से की गई थी, वो चूना यमन से मंगवाया गया था। दीवारों की बुलंदी भी बढ़ाई। इसी तरह काबतुल्लाह शरीफ के अंदर और बाहर जो प्लास्टर किया उसमें कस्तूरी और अंबर जैसी खुशबुओं को शामिल किया गया, ये भी यमन से खरीदे गए थे। और दीबाज और सफेद रेशम और मिस्री कॉटन से तैयार शुदा बारीक और नफीस गिलाफ भी चढ़ाया गया। और काबतुल्लाह शरीफ में पत्थर के जो छह सुतून थे, कुरैश ने छह बनाए थे, आपने तीन सुतूनों को खत्म किया, तीन को बाकी रखा और वो खालिस ऊद के बनवाए। इसी तरीके से आपने हरम में भी इजाफा किया अतराफ के मकानात को खरीद कर। ये हजरत अब्दुल्लाह इब्न जुबैर रदी अल्लाह तआला अन्हु की तामीर की खसूसियात है। लेकिन बाद में चलकर हज्जाज इब्न यूसुफ सकफी, उसने जब काबा को तामीर किया तो उसने हतीम के हिस्से को फिर बाहर निकाल दिया। बाद में चलकर भी लोगों ने जब इमाम मालिक के जमाने में उसको शामिल करना चाहा तो इमाम मालिक अली रहमान ने मना फरमा दिया कि अब हतीम को शामिल करेंगे, कोई दूसरा आएगा उसको बाहर करेगा, कोई आएगा उसको शामिल करेगा, तो हतीम ये काबतुल्लाह एक तख्ते मश्क बन जाएगा। बहर कैफ ये मुख्तसर आपके सामने काबतुल्लाह की तारीख हमने रखी है, उसके फजाइल भी बहुत ज्यादा हैं। एक रिवायत जो मैंने जिक्र की है उसी का तर्जमा करके बात को खत्म करूंगा। अल्लाह ताला फरमाते हैं, नबी पाक अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि अल्लाह ताला काबतुल्लाह पर रोजाना सुबह शाम 120 रहमतें नाजिल फरमाते हैं। 60 रहमतें तवाफ करने वालों के लिए होती है, 40 रहमतें नमाज पढ़ने वालों के लिए होती हैं और 20 रहमतें सिर्फ और सिर्फ उसका मुशाहदा करने वालों के लिए, उसको देखने वालों के लिए। बुजुर्गों दोस्तों, कुछ चीजें ऐसी हैं जिनका देखना भी बाईस अजर सवाब है। माँ बाप को देखना बाईस अजर सवाब है, कुरान पाक को देखना बाईस अजर सवाब है, काबतुल्लाह को देखना बाईस अजर सवाब है। तो 20 रहमतें इशरून लिल मुशाहदीन मुशाहिदीन, देखने वालों के लिए 20 रहमतें होती हैं। अल्लाह रब्बुल इज्जत हम सबको काबतुल्लाह
सवालिहाना अकीदत मोहब्बत व रफ्तगी और इश्क नसीब फरमाए और हम सबको नहायत ही इश्क सरमस्ती के साथ वहाँ की हाजिरी नसीब फरमाए। काबतुल्लाह की, मक्का मुकर्रमा की तारीख तो एक तवील तारीख है, मैंने तो उसमें से इख्तिसार के साथ शॉर्ट में कुछ चीज़ों को जिक्र किया है। मुमकिन है बहुत से गोशे, बहुत से पहलू रह गए हों, तारीख की किताबों में वो लिखे पड़े हैं। दिलचस्पी रखने वाले हजरात को तारीख का मुताला करना चाहिए, फजाइल भी बेशुमार हैं। अल्लाह ताला हम सबको वहाँ की हाजिरी नसीब फरमाए, काबतुल्लाह के तकद्दस को दोबाला फरमाए, हरमैन शरीफेन की अल्लाह ताला हिफाजत फरमाए। और जिन अय्याम में हम गुजर रहे हैं, एक वबाई मरज फैला हुआ है, अल्लाह ताला इसको दुनिया से ख़त्म फरमाए। अगर ये अजाब है तो अल्लाह हमारी हिफाजत फरमाए, आजमाइश है तो इस आजमाइश में हमको मुब्तला न फरमाए। दिन ब दिन बहुत से उलमा इकराम भी इस दुनिया से रुखसत होते जा रहे हैं, उलमा का उठना ये भी क़यामत की अलामत है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इन्नमा युरफ़ाउल इल्मु बिकब्ज़ुल उलमा, क़ुर्ब क़यामत में उलमा की अमवात से इल्म को उठा लिया जाएगा, जो जाता है उसकी जगह खाली पड़ जाती है। गुज़श्ता कल मज़ाहिल उलूम सहारनपुर के नाज़िम आला और दौरे हदीस शरीफ के मायनाज उस्ताद हजरत शेख ज़करिया अलैहिर रहमा, जो फ़ज़ाइल अमाल वाले उनके दामाद और नहायत ही मकबूल तरीन और बावकार शख्सियत हज़रत मौलाना सलमान साहब मज़ाहिरी, वो इंतकाल कर गए। हमारे हमवतन हज़रत मौलाना अब्बास साहब खानपुरी जो सूरत में हुआ करते थे और नहायत ही अवाम व ख़वास के दरमियान मकबूल थे, और जिन्होंने बड़े मुजाहदों के साथ दीन का काम किया है, मकातिब की निगरानी फरमाते थे, जमीयत के एक अहम रुकन थे, उनका भी विसाल हुआ है। उनके वालिद के लिए कुछ ही दिनों में दो बड़े हादसे हैं, दो दो बेटों का इंतकाल हो गया है। अल्लाह उनको भी गरीक रहमत फरमाए, उनके वालिद साहब को, उनके दीगर अहले खाना को अल्लाह ताला जो है सब्र जमील अजय जजील नसीब फरमाए। और इस तरह सुनने वालों के बहुत से अहबाब मुतअल्लिक़ीन इस दुनिया से रुखसत हुए हैं, सब के लिए दुआए मग़फ़िरत करें। अल्लाह ताला हमारी भी इस वबाई मर्ज से और हमारी नस्लों की, हमारे तमाम मुसलमान भाइयों की और बल्कि तमाम इंसानों की अल्लाह ताला हिफाजत फरमाए और इस वबाई मर्ज को दुनिया से ख़त्म फरमाए। मुख्तसर दुआ कर लीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना मौलाना मुहम्मद सलातन तुजीना बिहा मिन जमीइल अहवाल वल आफात وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها على الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات إنك على كل شيء قدير اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين اللهم اغفر لنا اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأساتذتنا ولمشايخنا ولإخواننا ولأخواتنا ولعزتنا ولأقاربنا ولأحبابنا ولأصدقائنا ولمن حق ومن وإحسان علينا يا أرحم الراحمين اللهم اشف مرضانا واغفر لموتانا اللهم ارفع عنا هذا البلاء والوباء اللهم ارفع عنا هذا البلاء والوباء اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا حلالا طيبا مباركا اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى اللهم ارزقنا حبك وحب من يحبك وعمل يقربنا إلى حبك اللهم أحينا مسلمين وأمتنا مسلمين وحشنا في زمرة المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم اشفي مرضانا واغفر لموتانا بفضلك ومنك وكرمك يا أرحم الراحمين اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك وحبيبك محمد صلى الله تعالى عليه وسلم ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك وحبيبك محمد صلى الله تعالى عليه وسلم
وأنت المستعان عليك البلاغ ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على سيدنا.